अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, खराटे एक आम मसला है और मोस्टली ये घर घर का मसला है। ये खराटे एक ज़माने में समझा जाता था कि वेरी नॉर्मल हैं, जिनको डीप स्लीप होती है उनको आते हैं, बुज़ुर्गों को आते हैं। लेकिन अब आप देखेंगे कई दफ़ा बच्चों को स्नोरिंग होती है और ये किसी भी एज में होती है। खराटे जिसमें बच्चा बार बार साइडें बदलता है, खराटे लेने वाला एक ना कि अपने लिए डिस्टर्बेंस है, पूरी फैमिली के लिए भी एक बहुत बड़ा अज़ाब का बायस बनता है। ये एक सोशल नुइसेंस भी है, ये बच्चे की ग्रोथ में भी डिस्टर्ब होता है, एडल्ट्स में है या बच्चे में है। अगर स्नोरिंग ज़्यादा देर रहे, सांस में रुकावट का बायस, सांस जब भी 60 to 70% हलक में, नाक में बंदिश होती है, सांस के रास्ते में रुकावट पेश आती है, तब ये खराटे आते हैं। अगर बॉडी में एक टाइम आता है जब ऑक्सीजन सैचुरेशन बिल्कुल फॉल हो जाती है, ऑक्सीजन की कमी वाक़ई हो जाती है, उस बंदा बार बार साइडें बदलता है, नाइटमेयर्स आते हैं, बुरे ख्वाब आते हैं, याददाश्त ख़राब हो जाती है, बंदे को डे टाइम पे स्लीपीनेस शुरू हो जाती है। अगर इनमें से कोई भी अलामत हो, सोते हुए झटके आते हों, बच्चा बेड वेटिंग करता हो, रात को मुंह खोल के सांस लेता हो, दांतों के मसाइल हो चुके हैं, या बच्चे को नाइटमेयर्स, बुरे ख्वाब आते हैं और वो बच्चा क्लास में परफॉर्मेंस नहीं दे रहा, तो इस बच्चे को फौरी तौर पे चेक करवाया जाए। इसके नाक के पीछे हलक में टॉन्सिल वाली जगह पे रुकावट आ चुकी है और ये रुकावट 100% काबिल इलाज है। इसको फ़ौरन चेकअप करवाना चाहिए, देर नहीं करना चाहिए। इससे हार्ट आहिस्ता आहिस्ता डायलेट हो जाता है, साइज़ बड़ा हो जाता है, इसको कार्पल्मोनेल भी बोलते हैं, ब्लड थिक होना शुरू हो जाता है और इससे लाइफ एक्सपेक्टेंसी, क्वालिटी ऑफ लाइफ दोनों डिस्टर्ब होते हैं। अब क्योंकि हम एक इरा ऑफ मेडिकल साइंस में रह रहे हैं, इसलिए जबकि ये बीमारी 100% काबिल इलाज है, इसलिए फ़ौरन चेकअप करवाना चाहिए। इन केस आपकी एज बहुत ज़्यादा हो चुकी है, 70-75 प्लस, डायबिटीज़ है, हार्ट डिजीज़ हैं, पेसमेकर लगा हुआ है, ऐसे पेशेंट के लिए अर्लीस्ट टाइम पे मशीन्स अवेलेबल हैं जो सांस लेने में रात को हेल्प करती हैं। वो मशीन लगवाने से उनके मसाइल हल हो जाते हैं। थैंक यू वेरी मच।